मंगल से हफ्ते के दौरान मुजफ्फराबाद, वादी नीलम, मरी, गलियात, चित्राल, दीर, कालाम, मालम जब्बा, नारान, कागान, गिलगित, हुंजा और स्कर्दू में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ वक्फे से बारिश, जबकि इस दौरान मूसलाधार बारिश की भी पेशगोई। ज़ियारत और गिरदनवाह में मंगल से हफ्ते के दौरान मतला जुज़वी अब रहने के अलावा मौसम खुश्क रहने की तवक्को है।